तुमड़ी गाय की बेटी जमुना इतना बदमाश निकल जाएगी, मैंने तो कभी सोचा नहीं था। नमस्कार दोस्तों, आज है मेरे इस नए डेयरी फार्म स्टार्ट करने का 25वां दिन। मैंने हर मुश्किल से लड़ते हुए छोटे से डेयरी फार्म को आगे बढ़ाने के लिए 365 दिन का चैलेंज लिया हूँ। तो बात ऐसी है कि जब मैं दोपहर 12 बजे सारा काम खत्म करने के बाद आराम कर रहा था, तभी मेरी नजर जमुना पे पड़ती है। जमुना दूसरी गायों के बच्चे को मार रही थी। दोनों आपस में खूब लड़ाई कर रही थी, तो मैंने उन दोनों के बीच जाकर उनकी लड़ाई को खत्म की। लेकिन मुझे तो यही टेंशन हुई जा रही है कि जमुना इतनी छोटी है फिर भी इतना बदमाश है, तो ये बड़ी होगी तो और कितना बदमाशी करेगी और हमारी कंट्रोल में कैसे आएगी।